मेट्रो में आ गई हूँ। ये मेरी फर्स्ट राइड थी, आज से ये स्टार्ट हुआ है और बहुत मज़ा आया। वैसे भीड़ थोड़ी सी ज़्यादा थी क्योंकि सब में बहुत एक्साइटमेंट था, इस वजह से। ये पूरा अहमदाबाद मेट्रो है। मेट्रो की फर्स्ट आ गई है। बहुत लंबी लंबी लाइन थी, सब में एक्साइटमेंट बहुत ज़्यादा था कि फ़र्स्ट टाइम हम लोग मेट्रो में बैठे, तो उसके हिसाब से लाइन भी बहुत ज़्यादा थी। और सब लोग को मज़ा भी बहुत आ रहे थे, सब लोग चिल्ला भी रहे थे। एक अलग प्रकार का क्रेजीनेस था, एक आनंद था। तो ये है अहमदाबाद मेट्रो स्टेशन। ये एपरल पार्क का मेट्रो स्टेशन है। ये सब लोग मेट्रो में बैठ गए और ये फर्स्ट ट्रायल यानी कि पब्लिक के लिए जो फर्स्ट दिन था वो ओपनिंग स्टार्ट हो गया है। सब लोग को मज़ा आ रहा है, मेट्रो चल रही है। सब लोग जैसे कि सब लोग छोटे बच्चे बन गए। आप मेरी चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। मैं आपके लिए ऐसे नए नए वीडियो लाती रहूँगी। और हाँ, आप जो बेल का आइकन है उसको आप प्रेस कीजिए, तो आपको मेरे सारे नए वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। तब तक के लिए बाय बाय।